क्या क्या बोल्ट्स हैं इसको जो कि खोलना पड़ेगा। पहला तो ये है, और ये नहीं खुलेगा, ये खुलेगा, और ये पास से दिखा देते हैं, ये और ये। और आपको हम ऑन करके दिखा देते हैं कि डीवी किलर के साथ कैसा साउंड आता है। न्यूट्रल में है क्या? ये इसका साउंड नॉर्मल बिना मतलब डीवी किलर के साथ। अब इसका एग्जॉस्ट निकालेंगे तो निकाल के देखते हैं कैसा साउंड आता है। रोबोट आ गया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं खोल के सबको भाई। तो ये ख्याल से फिर से वही 12 नंबर का यूज लगेगा। ये नहीं, गलत कर रहे हैं, पीछे नट है। पीछे खुल रहा है क्या? नहीं, पीछे नट घूम रहा है खाली। अच्छा अच्छा, तो उसके लिए दूसरा यूज लगाना पड़ेगा, पीछे से पकड़ना पड़ेगा। हम कह रहे हैं यार चलाओ कि गड्ढे खुल गया, अगले बार पे चलने लायक नहीं है। 8 मिनट नॉइस कितना खतरनाक दिख रहा है। हैवी मैकेनिक्स लगेगा। एक बार पूरा एग्जॉस्ट खोल दीजिए अंदर से, पूरा मटेरियल सब निकाल दीजिएगा। और शायद ये वाला खुलेगा। इसी से शुरुआत करिए, पहला हंटर से ही शुरुआत करिए। वो वाला नहीं खुलना है, ये से ये दो ये यही करिए, फिर तो पूरा ही खुल ख्याल से जाएगा। ये 10 नंबर लगेगा इसमें। 10 नंबर। क्या बात है, लगता है पिछले जन्म में वही थे। वही मतलब समझ गए। अरे वो तो इसका है। हाँ तो पता कैसे चलेगा भाई कि कहाँ से खोलना है? सारा ही खोल दीजिए। बोल दे रहे हैं, पूरा खोल के अलग-अलग रूल पूरे अंदर से सब निकाल दीजिए। मगर तेरे पास वो नहीं है क्या, मच्छर मारने वाला रैकेट? नहीं, ये सब चीज़ नहीं रखा जाता है। उसके अमीरों के घर पे रहता है ना। जैसे कि तुम्हारे यहाँ। जैसे कि एक जय नाम के व्यक्ति के पास तो 2-3 तो पड़ा है, मेरे पास तो एक भी नहीं है। रेंच ये वाला, रिंच से सरकता है। ये स्पैनर है। स्पैनर को ये रख रिंच क्यों बोल रहे हैं? रेंच बहुत फालतू लगता है हमको। हमको भी लगता है, हमको भी एक आंख को मुझे दूर कर लेना चाहिए बैठे बैठे। बिल्कुल करो। लेकिन आप किस चीज टॉपिक पे करें, हमको कुछ आइडिया ही नहीं आ रहा है इसके। दिखाओ गाड़ी का स्टैंड कैसे लगता है। लगता है कि बोलता है? लगता है। कैसे लगता है? हाथ में कैसे लगा सकते हैं? और अगर हाथ से ना लगाना हो तो पैर से लगा सकते हैं। और पैर से भी ना लगाना हो तो गाँव से। ये खुल गया। देवी किनन गाय, देवी किनन क्या चीज? एक भी नहीं है यार। ये देखो, इसका भी ये बड़ा हो गया, इसको छोटा करना है अभी। दिखाओ, कुछ दिख रहा है? नहीं, बहुत गंदा बदबू आ रहा है। पेट्रोल मांग रहा है। अच्छा,
लेट्स स्टार्ट। अभी जड़ गया है कहा? चलो चालू करते हैं। वाह छोटा वाला आ रहा है, बहुत पटाखा। लोगों का गाड़ की जगह कान फटने लगेगा। एक्सीलेटर तेज लेके देखिए। नहीं नहीं, ऊपर होने लगेगा। पेट्रोल पता है जो नॉर्मल पी रहा है ना उसका आधा हो जाएगा तुरंत। ये एग्जॉस्ट की वजह से पेट्रोल बचता है, पता होना चाहिए। कोई बात नहीं है, बहुत पैसा है। पैसा की कमी थोड़ी पैसा है। बहुत है। इसका टेस्ट ड्राइव नहीं लेने जाएंगे हम लोग। ये बहुत ज़्यादा तेल खत्म होगा। नहीं, तेल वाली बात नहीं ये है। चीज नहीं पता था। अच्छा एग्जॉस्ट, अरे वो बंद कर दे। क्या? ये चाबी, ये तो बैटरी खा रहा है। ये बैटरी तो पता चलेगा वही दिन की तरह, फिर इनोवा की तरह थोड़ा भी स्टार्ट नहीं हो रहा है। इनका एक आध घंटा चालू था ना। हम चार्ज लगाए थे, फिर सगरी आके चार्ज लगा दिया उसी में। भैया नसीब तो तो ऐसे ही खराब। नॉर्मली चार्ज होने लगा क्या आप लोगों का? बिना पेट्रोल गाड़ी चालू किए? हाँ इसमें नहीं होगा। अब फिर से टाइट करने जा रहे हैं। ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है इस वाले बाइक से, बहुत मेहनत से आई है। बहुत तेल लगा के आई है। ये तो 6 मिनट में बन गया। तो ठीक तो है, छोटा रहेगा तुरंत हो जाएगा। शॉर्ट्स बनेगा, शॉर्ट्स। बैठ नहीं रहा, बैठ नहीं रहा। शॉर्ट्स बना देना। अबे तुम्हारा दूसरा वाला अकाउंट खुला कि नहीं? हाँ, बैठ जाएगा। हाँ? नहीं यार, उसमें पास, अरे वो OTP मांग रहे, OTP आ ही नहीं रहे। किस पे गिरा है OTP? दूसरा जीमेल है, जीमेल पे OTP ही नहीं आ रहा है। दूसरा जीमेल तुमको याद नहीं होगा? है या लॉगिन है जीमेल? तो उसको OTP नहीं गिरा है? नहीं। और कोई ऑप्शन नहीं है? ए वीडियो बन रहा है, बाद में कन्वर्सेशन कर लेना। जाएगा तो क्या ही होगा, अकाउंट हैक हो जाएगा और क्या ही होगा। नहीं कर सकते, तो उस पर वेरिफिकेशन कोड लगा के कांड कर दिए उसमें। ये वाला नट लग गया, वो वाला नट लग गया। अच्छा वो लगा नहीं है अभी, अभी लग रहा है। अरे यार हम ऐसे पोजीशन में बैठे तो देखेंगे तो मुझे हग कह रहा है। मतलब इसको खोल के लगाना बहुत आसान है। क्या देख रहा है, देख रहे हो? घोप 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 देख रहा है। भाई ये टूल बड़ी मस्त लगता है हमको। ये हमको भी अच्छा लगता है, खरीदेंगे। लेकिन सब जगह बैठता नहीं है ये ना। कौन सा ये? हाँ। इसके साथ एक एक्सटेंशन बार आता है, वो भी फोल्डेबल वाला, वो तुम कहीं से भी इसे घुमा के लगा सकते हो। अब ये क्या ढीला है? बस पाँच ठो नट खोलिए और वो भी नहीं खोलना है, एग्जॉस्ट बदल बस दीजिए। यहाँ से डायरेक्ट खोलोगे और ये दोनों दो ठो खोलोगे, खुल दो जाएगा। नट से पूरा एग्जॉस्ट बाहर। हाँ पूरा नहीं, मतलब कि वो चीज़ बाहर, उसका क्या नाम है पता नहीं है। राहुल ये वाला स्पॉट चलेगा थे? गाय तो है। लो अब मेरे पे आ रहा है फोन। कौन है? सागर है? और कौन होगा? भड़कती आत्मा बन गया है। खाली बैठेगा। हाँ हाँ। नहीं यो गर्म हो गया। पूछ रहे, अरे जय भैया आपसे पूछ रहे कि अपना ही भिजवा दे। लाइव देख रहे क्या? क्या चीज भेजना है वैसे ये तो बताइए। क्या चीज खोल के साफ कर रहे हैं भाई? एग्जॉस्ट एग्जॉस्ट, अच्छा एग्जॉस्ट नहीं हो गया आप लोग का। अब लाइव देख रहे हैं क्या? क्लिक क्लिक अरे क्लिक। तेरी यही लाइव देख रहे थे बैठ के।
अच्छा नहीं इतना इतना डन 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 गाइस। अच्छा हम उधर का हैं। हो गया। इधर दिखाओ। डन। अगले वीडियो में देखते हैं इंजन खोल के लगाया जाएगा। नहीं अगले वीडियो में टायर खोल के लगाएंगे।